वेलकम बैक दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जीएम मेडिकल नॉलेज में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं वाइड्रिल सिरप। दोस्तों, इस सिरप के बारे में हम आपको बताने वाले हैं। इससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों, ये वाइड्रिल सिरप है, बायोफोर्ट कंपनी इसको बनाती है। दोस्तों, इसका इस्तेमाल खांसी के लिए किया जाता है। जिनको खांसी हो जाती है, सांस फूलती है, खांसते खांसते सांस फूल जाती है और सर्दी वाली खांसी हो जाती है, सूखी खांसी हो जाती है, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, ये बहुत अच्छा सिरप है। इसका इस्तेमाल करने से किसी भी प्रकार की खांसी हो, खांसी में आराम मिल जाता है। दोस्तों, इसको हम किसी भी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं। इसका प्रिंट रेट 100 रुपये है। ये आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है। दोस्तों, इसका खांसी के लिए बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।